बेरिंग दो 6300 6203 किन्ने दा बेरिंग है? चाइना का चाहिए जापानी? चाइना का किन्ने दा, जापानी किन्ने दा? मोटर भी लेना चाइना भी चल बस। चाइना ले चालू। ये जी बेरिंग हमें मिल गए हैं, ये चाइना वाले हैं। जापानी जो है रहमान साहब बता रहे हैं 300 रुपये का एक, लेकिन जो चाइना वाला है ये बता रहे हैं 120 रुपये का। आज हम आपको बताएंगे हाउ टू चेंज मोटर बेरिंग। पहले आपने मोटर को खोलना है। फिर ये खोलें, फिर ये खोलें, ये भी खोलें। बेरिंग ही छोड़ दे भाई। नहीं बेरिंग ही थोड़ा ना इस नाले से ये सारा खुल सी है वो आर्मेचर बाहर है जी। इसे बेरिंग लाइट है। ये तो जंग गया। ये इसीलिए आवाज़ ये सारा होगा ना। इसको ग्रीस लागा वापस अंदर फिट कर छोड़ना। ऐसे नहीं चलता ये अब खोला से बड़े हाल भी कम चल के जी 13 ਦਾ ਇਹ ਹੁਣ ਸੜਾ ਹੈ ਇਹ ਦੇਣਾ प्ले सब प्ले नो फिर ग्रीस ला वापस ला छोड़ना। कपड़ा गंदा हो गया 13 पूरा 13 तेरा नहीं दे 12 ही दूसरे ओ 10 किलो हैं 10 साल 11 ही 10 11 पे दे 11 की 12 होती पे 11 में से 12 ले सन ये कर ले किसे खोल दे चले टूटिया लो है इस काबली लावा होता है 10 नंबर वाले 10 नहीं बोलते तो शेर 12 आ लिया ये गालो नंबर जे आला है ना नहीं मारे चक वाला लग गई। ये 10 नंबर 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 10 नंबर
फिर उसके फिर से ये तो पकड़ ली आर्मेचर नहीं मैं बस इसरा कर दूँ बांग को लो जा ये ऐसी बेरिंग है ना, के बेरिंग है ना, नहीं नहीं दो बेरंग ये कांच के जंग लग गए बुश बैठे तेल बस पेट्रोल है पेट्रोल। अरे तेल बस ला कर दो लॉक लग गया। लाग देंगे ठीक है मार मार नहीं स्पाइल को काम दे ये ना सिस्टम है नो पार्ट में ठीक है एक बेरिंग की वजह पूरी मोटर खोलनी पैनी है। झंडा के पका ही लगना वो परला ना पड़ा झंड इसका नंबर गया 62 याले बेरिंग दो 6300 6203 कितने का बेरिंग है? चाइना का चाहिए जापानी? हाँ चाइना का किन्ने का, जापानी किन्ने का? मोटर भी लेना चाइना भी चल जा चाइना ले चाह दो। ये जी बेरिंग हमें मिल गए हैं, ये चाइना वाले हैं। जापानी जो है रहमान साहब बता रहे हैं 300 रुपये का एक, लेकिन जो चाइना वाला है ये बता रही हैं 120 रुपये का। तो ये हम इनसे लेके जा रही हैं 2 बेरिंग जो कि मोटर में लगेंगे। और ये एक छोटा है ना साइज़? नहीं वो छोटा है, ये नहीं लेके जाना। अच्छा ठीक हो गया भाई थोड़ा है ये दो क्या दाम खा ये 1202 है। ये नहीं 500 रुपये। और वो भी है ना 10 वाले काबले हैं इंची वाले, तो 5 दे दें। 5 काबले 5 दे दें। जज़ाकल्लाह। 220
140 मुनासिब हो सकते नहीं, करो ना लाजमी 140 कमी पेशी, कोई कमी पेशी ना हो कर दे। ये जी कर दी थी, ये 20 रुपये और छोड़ दीजिए, ठीक है? 30 रुपये छोड़ दें, मेहरबानी 20 रुपये और कम कर दीजिए। मेहरबानी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। वो बेरिंग 5 काबले, टोटल बिल बना है 290, 270 रुपये काटे हैं रहमान साहब ने, बहुत बहुत शुक्रिया। प्लास्टिक है जी, रबड़ होंगी अभी। बेरिंग ठीक है ना वो? बाट 102 नंबर हमारे ख्याल में। बाहर सुथरे है। ये मगर आंकड़ा को ये 12 नंबर वाला काबला ना, 10 वो जो पैन ना वो काबली है ना, जो डब्बे 10 नंबर पे ना बड़े बाबा ये भी रेस्टोरेशन ना हटाओ। ना ना बड़ी बिजी है ना, लूज हो गई। काबले लेके गए थे जी रहमान साहब से, लेकिन ये काबला जो है ना यहाँ से स्लिप कर गया था, तो अभी काबले लेके जा रहे हैं, लेकिन काबली लेके जा रहे हैं। पहले काबली नहीं थे, पहले कुछ और ही था, तो अभी ढूंढ रहे हैं। ये यहाँ पे 2 हमें मिल गए हैं, 2 ये और तलाश कर रहे हैं। रहमान वाले को था उन्होंने कोल नहीं, अफजाल भी को मैं तो मोटर जोड़ ही छोड़ी है। वो अगर सिलिकॉन ना लगाओ ना स्लिप कराओ। नहीं बड़ी है ना, जैसे ही साइड इतना तो बाटले
हमारा कपड़ा कैसे पानी है मोकिया पानी गोरंग बड़े ख्याल में हाँ बहुत से ये वाली चलाई ना लाओ चले सब चलती लेकिन ये वाला ना काबली काबली है ना हाँ तो काबली है देसी गलेती चलो गिरो क्यों मैं भी वो वाला मुंडो ऐसा कैसे ग्रीस की लाई होती थी धीमे करो इस रस्म वाच रखा थोड़ा खैर ना देखिए हल्का जी खुल गया यहाँ में शाम हो जाए मेरा मुझे लगता खराब हो गया काबला पारी डिंगा हो गया सही है हल्का ही डिंगा करो कि बस वो अगर तक आवाज होती है अजीज मोटर ही मोटर रेडी हो गई वो तो पीस भी ना चकबाल पे आ रही लग नालियाँ हमजा वो चकवाल ही आना तो खामोश हो गई